जिस आदमी को आप देख रहे हैं ये ब्रश या पेन से पेंट नहीं करते हैं, बल्कि ये टाइपराइटर से पेंट करते हैं। ये बहुत ही कम लोगों में से हैं जो ये कर सकते हैं। कौन है ये आदमी और कैसे ये इस तरह से पेंट कर लेते हैं, ये स्टोरी नुसीर यासिन ने बताई है। इंडिया के बेंगलुरु में गुरुमूर्ति रहते हैं। बहुत साल पहले ये एक बैंक में जॉब करते थे। वो अपने टाइपराइटर को वहां के काम के लिए यूज करते थे। रोज वो उससे डॉक्यूमेंट, लेटर और नॉर्मल चीजें जो आपको हर जगह देखने को मिल जाती हैं, अपने फ्री टाइम में ये ड्राइंग बनाया करते थे नॉर्मल टूल्स से, जैसे कि पेंट्स और ब्रशेस से। एक दिन वो अपने टाइपराइटर के सामने बैठे थे और उनके दिमाग में एक क्रेजी आइडिया आया। उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं टाइपराइटर को आर्ट वर्क के लिए इस्तेमाल करूं। ये कुछ ऑर्डिनरी था जो किसी ने पहले नहीं किया और वो पहले आदमी बनना चाहते थे। इसलिए उन्होंने टाइप करना शुरू किया, लेटर के बाद लेटर, कीज के बाद कीज। धीरे धीरे लेकिन फाइनली उन्होंने रॉबर्ट कैनेडी की पिक्चर को बना दिया। जी हाँ, यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट को। ये उनकी पहली ड्राइंग थी। इस तरह की आर्ट दुनिया के लिए नई थी और सबको ये खूब पसंद आई। उनकी पिक्चर न्यूज पर भी आई और सोशल मीडिया पर खूब शेयर की गई, जहां तक नेशनल टेलीविजन पर भी आई थी। लेकिन ये दिखने से ज्यादा हार्ड है, क्योंकि ये ट्रेडिशनल टाइपराइटर है जिसमें ना तो बैक स्पेस है ना ही इरेज बटन है। इसलिए अगर गुरुमूर्ति मिस्टेक करते हैं तो उन्हें सब कुछ दोबारा शुरू करना पड़ता है। ये आर्ट बनाना बहुत ही डिफिकल्ट है, क्योंकि टाइपराइटर में सिर्फ आपको ऊपर का पेज ही दिखता है कि उसमें क्या टाइप होकर आया है। गुरुमूर्ति अब तक 350 ड्राइंग बना चुके हैं इस तरह की। अब बहुत लोग चाहते हैं कि गुरुमूर्ति उनकी पिक्चर बनाएं। गुरुमूर्ति अब अपनी बैंक की जॉब से रिटायर हो चुके हैं और अब वो फुल टाइम के लिए टाइपराइटर आर्टिस्ट बनने के लिए फोकस्ड हैं। गुरुमूर्ति वर्ल्ड का बिगेस्ट प्राइज यानी कि गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड को पाना चाहते हैं। यूनिक ह्यूमंस के बारे में जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल।